मेरे पीछे दोस्तों आप एक पक्षी की आवाज़ सुन रहे होंगे। यह है दोस्तों घुघुती की आवाज़, जो पहाड़ों में होती है। और कुछ इस तरह का नज़ारा है दोस्तों। अभी देखिए, सुबह तो यहाँ पे कुछ भी कोहरा नहीं था, लेकिन अभी अभी ये नदी से आया ये कोहरा यहाँ पे। सुबह जब मैं उठा था तो सनराइज हो रहा था। ऊपर पहाड़ियों पे हल्का हल्का कोहरा लगा हुआ है अभी। पक्षी भी दोस्तों मस्ती कर रहे हैं। देखिए कितनी सारी पक्षी बैठी हैं इस तार के ऊपर। यहाँ पे देखिए, इस सामने है दोस्तों हमारा गांव। ये है दोस्तों हमारा गांव। थोड़ा सा दिख रहा है यहाँ से गांव, बाकी इस साइड में है पीछे। इस तरह का कुछ दृश्य है दोस्तों अभी सुबह सुबह का। ये है दोस्तों माता चंद्रवदनी का मंदिर। यहाँ पर जो कोहरे से एकदम बीच में जो पहाड़ी दिख रही है, उसी पे, इस वाली पहाड़ी पे, यहाँ पे दोस्तों चंद्रवदनी माता का मंदिर।